जैसा कि अभी आप सब लोगों ने वीडियो देखा मेरे टाइपिंग स्किल्स के ऊपर, मेरे स्पीड और एक्यूरेसी के ऊपर, जो कि है 65 वर्ड पर मिनट, 95 से लेके 100% तक की एक्यूरेसी। और अगर आप सब लोग भी चाहते हैं कि ऐसे ही आप लोग भी इम्प्रूव करें तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइए। मैं नेक्स्ट वीडियो लाऊंगा और बताऊंगा कि किस तरह मैंने अपने टाइपिंग को अच्छा किया और कौन से टिप्स एंड ट्रिक्स की मदद से आप लोग भी ऐसा ही कर सकोगे। तो वो वीडियो जो नेक्स्ट में वीडियो लाने वाला हूँ वो थोड़ा लंबा होगा और जल्द ही आएगा। और वो एक वीडियो से आपके हर वो एग्ज़ाम्स, जैसे कि मान लीजिए एसएससी, आरआरबी, ईपीएफओ, मतलब वो जो गवर्नमेंट एग्ज़ाम जिसमें भी टाइपिंग की ज़रूरी होती है, टाइपिंग एग्ज़ाम्स होते हैं, वो हर एग्ज़ाम्स के लिए इस वीडियो से मदद मिलने वाली है। तो रेडी हो जाइए, जल्दी वीडियो आने वाली है। जय हिंद। वीडियो देखने के लिए थैंक यू।